कर सत्ता और कुर्सी का घमंड, मत कर सत्ता और कुर्सी का घमंड। तकदीर बदलती रहती है, शीशा तो वही है, तस्वीर बदलती रहती है। बिहार का तस्वीर बदल के दिखाएंगे, जनता बदल के दिखाएंगे। तो लालू नीतीश मोदी तीनों चल गए तो के बचल? अरे भाई के बचल? दिनकर ने सिखाया, महाकवि दिनकर ने कहा कि सिंहासन खाली करो कि अब जनता आती है।